नमस्कार दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। ये देखिए, बकरी का जो एक बीमारी होता है मुंह बखूर रोग, जिसे हम लोग एफएमडी के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, ये उसी के लिए ये वैक्सीनेशन है जो 1-1 ml बकरी को लगाया जाता है। और ये आप देख रहे हैं, यही है, यही वैक्सीनेशन एफएमडी में लगाया जाता है। इसके लगाने से बकरियों को एफएमडी, मुंह पक्का और खुरपक्का रोग नहीं होता है। ये देखिए, लेकिन दोस्तों ऐसा है कि बिहार में ये ईजी उपलब्ध नहीं है। ठीक है, इसकी ये देखिए 9/1900 इसकी समाप्ति डेट है और इसका MRP ये है 350 रुपया। ठीक है, और यहाँ पे ये भी मेंशन किया गया है कि कैटल, फैलो एंड काल्व को 2 ml, सीप एंड गॉट को 1 ml लगेगा। यहाँ पे ये दिखा रहा है आपको, ये देखिए। और अभी बरसात का मौसम है और अभी बरसात के मौसम में ये बीमारी ज़्यादा फैलती है बकरियों में। और बकरी में क्या होता है कि अगर उसके खुर में हो जाएगा तो फिर ये आपको उसके मुंह में हो जाएगा और बहुत तेज़ी से ये फैलता है और इससे यहाँ तक कि बकरी की मृत्यु भी हो जाती है। इसलिए सभी बकरी पालक भाइयों से अनुरोध है कि इस वैक्सीनेशन को ज़रूर लगाएं अपने बकरी को। धन्यवाद।